गाइस, आप सब कैसे हैं। आज मैं आपको बताऊंगा कि एक्स मोड को कैसे ओपन कर सकते हैं। तो आप अपने पहले, जैसे मैंने आपको पिछली बार बताया था, यूसी ब्राउज़र पे जाइए। ये मेरा वाइट थोड़ा सिटी आ गया है, इसलिए आप उसमें सर्च कीजिए एक्स मोड फॉर COC। आपका ऐसे आ जाए। फिर आप थोड़े नीचे जाइए, इस पे आइए आप। फिर आप नीचे जाइए, डाउनलोड का ऑप्शन है, ऐसे डाउनलोड कीजिए, इसे डाउनलोड कर लीजिए। तो ये थोड़ी सी देर में डाउनलोड हो जाएगा। हम थोड़ी देर रुक जाते हैं, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ये आधे मिनट में डाउनलोड हो जाएगा। तो इसलिए इतने आपने मेरी पिछली वीडियो देखी होगी। अगर आपने आगे उस वीडियो को आप वीडियोस को अब तक सब्सक्राइब और लाइक नहीं किया है तो जल्दी कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। 5 4 3 ये जल्दी से हो जाएगा। आपको पता थोड़ा टाइम लेता है डाउनलोड होने में। ये बस 7-8 सेकेंड बस होने ही वाला है, थोड़ा सा रह रहा है। 10 5 2 1 एंड दैट्स। फिर आपको पता है इसे इंस्टॉल करना होगा। इसे इंस्टॉल कीजिए। नेक्स्ट हम इंस्टॉल करेंगे इसे। तो मेरा इंस्टॉलिंग हो रहा है। ये इंस्टॉलिंग जल्दी हो जाएगा, बस थोड़ा सा टाइम और लगेगा। आपको पता है इंस्टॉलिंग में थोड़ा टाइम लगता है दोस्तों। आपको पता होगा, अगर आपने अब तक वो नहीं देखा है कि उस क्लैश ऑफ मैजिक आपको अगर नहीं मिला है तो आप प्ले स्टोर पर जाकर आपको ये सर्च करना है, क्लैश ऑफ मैजिक। नेट बहुत धीरे आ रहा है। ये एक्स मोड डाउनलोड हो चुका है। तो फिर हम जाएंगे अपने आप COC पे। मैंने आपको पिछली बार बताया था कि जो मेरे भैया ने मेरे को जो ID दे रखी है, हम उस पर पहले वो ट्राई करते हैं या फिर नहीं। चलिए, अगर वो ख़राब हो गई तो आज मेरा सेशन नहीं चल रहा है दोस्तों, थोड़ा टाइम लगा। चलिए, हम इतने रुक जाते हैं। ये देखिए हमारा लोड हो चुका है। ये लोडिंग से बहुत भारी गेम है, इसलिए इसे लोडिंग होने में भी टाइम लगता है। और कुछ लोगों का जल्दी हो जाता है, कुछ लोग नहीं होते हैं। और कभी बार जल्दी होता है, कभी करते हैं। तो ये हमारा आ गया है। तो यहाँ पे तो ठीक है, हम चलते हैं अब। तो हम अब एक्स मोड गेम्स पे जाएंगे। एक्स मोड गेम्स पे ये जल्दी चल। फिर एक्स मोड गेम्स ओपन कैसे करना है। ये हमारा ओपन हो गया। कैंसिल, नॉट नाउ। फिर हम इसको उठाएंगे तो फिर जाएंगे मोड पे। टाइम ले रहा है, पता नहीं दोस्तों आज मेरे नेट को क्या हो रहा है कलाम। इसलिए मैं आपसे दोबारा कह रहा हूँ, प्लीज़ अब तक आपने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर दीजिए। हम क्लैश ऑफ क्लैन मोड पे जाएंगे, हम इसको इंस्टॉल करेंगे। रूट नाउ पे क्लिक करेंगे हम। तो फिर नाउ पे नए इंस्टॉल पे जाके इंस्टॉलिंग हो रहा है। ये तो जल्दी इंस्टॉल हो जाएगा। आज मेरा नेट बहुत धीरे चल रहा है, इसलिए इंस्टॉल सक्सेसफुल। फिर हम अपने COC पे दोबारा जाएंगे।
चल रहा है, इस बार हमारे सबसे जल्दी चल जाए। मेरी वीडियो पूरी 5 मिनट की हो चुकी है। मेरी सबसे आज तक सबसे अच्छी वीडियो रही होगी। हमसे दोबारा कहना, प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड कमेंट कीजिए। अगर आपको और गेम्स हैक करवाने हैं तो मैं उन्हें भी बता दूंगा कि उनको कैसे हैक किया जा सकता है, इसलिए प्लीज़ मुझे उसमें बता दीजिएगा। वैसे थोड़ा चलने में टाइम लेता है। दोस्तों ट्राई करेंगे, चल जाएगा। हाँ, ये देखिए हमारा चल गया। अभी नहीं आया, अरे सॉरी, हमें वहीं से लॉन्च करना था। लॉन्च चल गया। अगर आपका इंस्टॉल सक्सेसफुल हो जाता है मैं तो इस्लाम यहाँ पे एक ब्लू ऑप्शन आएगा, फिर वो आपसे क्वांटिटीज़ मांगेगा, आपको कितनी क्वांटिटीज़ चाहिए। तो इसलिए लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड कमेंट भी दीजिएगा।